मार देंगे मुझे, फांसी चढ़ा देंगे, मर जाऊंगा। नहीं सीना ना मर्दों की तरह, ना पुंसों की तरह। मेरे सामने तुम्हें कोई हाथ लगा मैं देखता रहूं? अरे काट दूंगा इन लोगों को। अगर सातों एक पाप के हैं तो रोक, नहीं तो कसम गंगा मैया की घर में घुस कर मारूंगा। सातों को साथ मारूंगा, एक साथ मारूंगा। अरे रोक। हरामजादे, कातिया की गिरफ्तार